हेलो गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कल मैंने एक अपने जॉन्डी ट्रैक्टर के लिए स्टेयरिंग बनाकर तैयार किया था। उसी प्रकार से मैंने उसकी अपने जॉन्डी ट्रैक्टर की बॉडी भी बनाकर तैयार कर ली है। ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे मैंने दो मोटरों का यूज किया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो साइकिल का जो बोल्ट लगा होता है, नट बोल्ट लगा होता है, वहाँ पे मैंने यूज़ किया है। और ये ग्राइंडर मशीन का जो होता है, गेयर होता है, उसका मैंने यूज़ किया है। और यहाँ पे मोटर से कनेक्ट कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने पीवीसी सीट काट कर चिपका दिया है। यहाँ पे बहुत ही मजबूती से टाइट है, देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे ये स्टीयरिंग के लिए रहेगा। ये स्टीयरिंग यहाँ पे ऐसे रहेगी, ऐसे लगाई जाएगी। तो आज हम लोग बनाएंगे पीछे के यहाँ टायर इसके बनाएंगे और मडगार्ड बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो टायर बनाने के लिए हमें जो पाइप होती है उसका मैंने 3 इंची पाइप का मैंने काट लिया है। देखिए, देख सकते हैं आप लोग। और ये ट्यूब के ग्रिप बना दिया है, जो साइकिल का ट्यूब होता है उसका मैंने काट के ग्रिप बना दिया है, आप लोग देख सकते हैं। मैंने 2 टायर लिए और यहाँ पे मैंने टायर में फिट करने के लिए मैंने पहले गोल सीट काटी थी। आप लोग देख सकते हैं, मैंने इस प्रकार से लगा दिया है। यहाँ पे टायर का लुक अच्छा मस्त आ रहा है, बढ़िया आ रहा है। यहाँ पे बैठ नहीं रहा था तो इसलिए मैंने टेप लगा दिया, अब ये आराम से बैठ जा रहा है। इसी तरह से हम दूसरे टायर में भी लगा लेते हैं। इसमें भी आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं। जो ट्रैक्टर में जो टायर लगे होते हैं, मैंने रियलिस्टिक लुक देने की कोशिश की है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने और मडगार्ड बनाने के लिए हमने मडगार्ड बनाए हैं, देख सकते हैं आप लोग। 2 मडगार्ड बनाए हैं और यहाँ पे लगाने के लिए काट दिया है हमने सोल्डरिंग आयरन से मैंने काट दिया है, जो यहाँ पे इस प्रकार से लग जाएगा। और जो ये नट देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे लगा दिए जाएंगे। और ये ऊपर वाले जो नट है, यहाँ पे स्पीकर लगाया जाएगा। अगली वीडियो में मैं स्पीकर भी बनाकर दिखाऊंगा। तो
चलिए अब ट्रैक्टर को असेंबल करते हैं। असेंबल करने के लिए हमने बॉडी ले ली है और जो टायर में हमने लगाए थे वो निकाल लेते हैं। रिम निकाल लिए जाते हैं। कुछ इस प्रकार से मैंने रिम निकाल लिए और यहाँ पे हम लगा दिए। इसमें नंबरिंग भी होता, नंबरिंग कर लीजिएगा आप लोग, मैंने नंबरिंग नहीं की है। ये आप लोग देख सकते हैं कितनी मस्त प्रकार अच्छे प्रकार से बैठ जा रहा है। यहाँ पे हम लोग नट बोल्ट से टाइट कर देंगे। फोटो एक को नहीं है, देखिए कब तक आएगा। जो ये होते हैं ये साइकिल की शॉप पे आसानी से मिल जाते हैं। इनको गांव में रिंच बोला जाता है। इसी प्रकार से हम लोग इधर भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग कितनी टाइट से टाइट हो गए हैं। अब हम लोग मडगार्ड लगाएंगे। मडगार्ड लगाने के लिए यहाँ पे हम लोग जो हमने आप लोग देख सकते हैं मैंने टाइट कर लिया। अब कार्ड को लगा लिया। देख लीजिए, देख सकते हैं आप कितनी मजबूती से लग गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लुक आ रहा है मेरे ट्रैक्टर का। अब हम इसमें टायर फिट कर देंगे। आप लोग देख सकते हैं एक टायर कितनी अच्छी तरीके से आ गया है। अभी ये लॉक है क्योंकि यहाँ पे मैंने मोटर को लॉक कर रखा है। मोटर को लॉक करने का तरीका वो भी मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। मैं आपको बता दूंगा। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारा ट्रैक्टर जो है वो बनकर मस्त धीरे तरीके से बनकर तैयार हुआ है। आप लोग देख सकते हैं जो मैंने अब स्टीयरिंग बनाई थी अब हम
लगाएंगे। यहाँ पे मैंने स्टीयरिंग के लिए छोटा सा जुगाड़ करके देख लीजिए तैयार किया है, देख सकते हैं आप लोग। और हम इस नट बोल्ट से इसको टाइट कर देंगे। सो गाइस, मैंने अपनी स्टीयरिंग को लगा लिया है। आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे से मूव कर रही है। पीछे की टायर मूव नहीं कर रही है, इसलिए क्योंकि मैंने मोटर को लॉक कर रखा है। आप लोग देख सकते हैं कितनी इजीली तरीके से मूव कर रही है और मेरा ट्रैक्टर का लुक एकदम अच्छा आ रहा है। अगली वीडियो में मैं इसको चला के भी दिखाऊंगा विद रिमोट कंट्रोल, क्योंकि मैंने अभी ऑर्डर किया है, अभी मेरा रिमोट कंट्रोल आया नहीं है, इसलिए अभी तक इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।